गुरुवे नमः। सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे सुखिनो भवन्तु। सभी निरोग रहें और सुखी रहें। निरोग तभी आप रहेंगे जब आप खान पीन, संयम, नियम और आयुर्वेद का सेवन करते रहेंगे, तो आप निरोगवान, स्वस्थवान और आरोग्यवान रहेंगे, तभी आप सुखीवान हो सकेंगे। तो हमारे आदि विद्वान वैद्यगण हम लोगों की आरोग्यता प्राप्त करने के लिए, सुरक्षित और सुव्यवस्थित और सुदृढ़ता के लिए, निरोगता के लिए, दीर्घावस्था के लिए आयुर्वेद का ज्ञान संकलित किया। शास्त्र में भैंसज रत्नावली, भाव प्रकाश, शालिग्राम निर्घंटु, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता इत्यादि। मेरा देश और दुनिया वासियों से नम्र निवेदन है कि आपके प्राचीन, हमारे जो प्राचीन बुद्धिजीवी ज्ञानी ध्यानी वैद्यगणों ने निष्कपट, निश्चल, निस्वार्थ भाव से अपने अनुभव ज्ञान और आत्मज्ञान से जो ज्ञान संकलित किया, वह ज्ञान से अमल करके, सुन व समझ करके अमल करके सदुपयोग करें और लाभ प्राप्त करें। यह भैंसज रत्नावली मैं आपको दिखा करके बता रहा हूँ। अभी के अखंडी पाखंडी धनमान लोभी लंपट लालची के बहकावे में न बहकें, और आज लोभी लंपट लालची पूंजीपतियों के बहकावे में आकर के आज हम लोग अल्प आयुवान, रोगाग्रस्त, शारीरिक दृष्टि से दुर्बल और नाना प्रकार के रोगों से प्रताड़ित हो करके आधे उम्र में जीवन लीला से हाथ धो लेते हैं और झूठ मूठ का ताल ठोक रहे हैं। हम बहुत होशियार हो गए हैं। कितना बड़ा होशियार हो गए हैं कि अपने आयु के साथ ही खिलवाड़ कर लिए। 84 लाख जीवों में मनुष्य ही एक ऐसा जीव है जो कहते हैं बड़ा श्रेष्ठ और बुद्धिमान है, परंतु सबसे ज़्यादा घटा हानि स्वास्थ्य और आयु में मनुष्य जाति को ही हुई है। भले विलासतापूर्ण वस्तुएं जमा कर रखी हो, हाई स्टैंडर्ड का रहन सहन बना लिया हो, लेकिन निरोग वान नहीं रह सके, अल्पायुवान हो गए, दीर्घ आयुवान से हम छूट गए। अतः अपने प्राचीन बुद्धिमान वैद्यों का अनुसरण करें। महाकालेश्वर रस, इसमें हम आपको सामने में पढ़ करके प्रत्यक्ष, मैं यही आप लोगों से निवेदन करता हूँ, आप अपने ये प्राचीन बुद्धिजीवी विद्वान वैद्य का जो शास्त्र में ज्ञान संकलित है, एक शब्द काट कर करके आप हमको बताइए कि झूठ कैसे है। एक शब्द, वाक छोड़ दीजिए, एक शब्द भी आप कोई झूठ खोज करके बताइए, जबकि आप जानते हैं यह सर्वथा सत्य है, तो पर भी आप अमल नहीं करते हैं। खुद आप आलसी और लालची हो गए हैं। कड़वा कसीला दवाई खाना नहीं चाहते हैं, बनी बनी दवाई कंपनियों का, विदेशी कंपनियों का फेर में जो है अपने स्वास्थ्य से खिलवाड़ कर रहे हैं। महाकालेश्वर रस संस्कृत में लिखा हुआ है। आज कर करके यह छारी दलाली कलालों के लोभी लंपटों का लिखा हुआ नहीं है, जो कि धन के लालच में अपना सेवा का दुकानदारी चला रहा है। लो भस्म, महाकालेश्वर रस का कम्बाइनेशन देखिए। लो भस्म, बंग भस्म, ताम्र भस्म, अबरक भस्म, शुद्ध भस्म, पारा, शुद्ध गंधक, सोना माखी, सिंगरफ, शुद्ध मीठा तेलिया, जायफल, लौंग, दालचीनी, छोटी इलायची, नागकेसर, धतूरे के बीज और शोधित जमाल गोटा, इन सब औषधियों को समान भाग और मरीच 3 भाग लेकर सबको खरल में एकत्रित करके लोहे के उंडे से घोटे, मैंने खाल मुसल में, फिर भांग के रस की 21 बार भावना देकर एक एक रत्ती की गोलियां बना लेवें। प्रतिदिन प्रातः काल एक एक गोली अदरक
रस के साथ सेवन करें, किंतु बालक और वृद्ध को आधी 2 रत्ती की मात्रा से सेवन करनी चाहिए और अनुसार पथ देना चाहिए। यह महाकालेश्वर रस 5 प्रकार की खांसी, क्षय, श्वास, राज्य क्षमा जिसको टीबी कहते हैं, अभी सन्निपात के कफ पित्त वायु तीनों से जो ज्वर उत्पन्न हो, बुखार कुपित होकर के, सन्निपात ज्वर, कंठ रोग, कंठ में किसी प्रकार का रोग, अभिन्यास ज्वर, मूर्छा आदि रोगों को नाश करता है। इसको कालनाथ ने कहा है। सद्गुरुवे नमः। एक शब्द भी काट करके आप हमको बताइए कमेंट में कि यह शब्द गलत लिखा है आपकी योग्यता? नहीं है, ना होने की संभावना भी रखिए। अब मैं बता रहा हूं विजय भैरव रस, शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, लो भस्म 20, अवरक भस्म, हरताल, वाइविडिंग, रेणुका, नागरमोथा, छोटी इलायची, पीपला, मूल, नाग केसर, सोठ, मरीच, पीपल, त्रिफला, चीते की जड़ और शोधित जमाल, गोटे के बीज, इन सब औषधियों को समान भाग लेकर एकत्र चूर्ण कर लेवें। फिर चूर्ण के से दुगुना गुड़ मिलाकर इमली के चौये की बराबर गोलियां बना कर प्रतिदिन प्रातः काल 1-1 गोली सेवन करें। इस विजय भैरव रस को ब्रह्मा ने निर्माण किया है। यह रस खांसी, श्वास, क्षय, गुल्म, प्रमेह, विषम ज्वर, अजीर्ण, संघरनी खुचर जो पैखाना होता है, आँव पेची जो गिरता है, क्रोनिक डायसेंट्री जो कहते हैं डॉक्टर साहब, अभी पांडु जो पीला हो गया है चेहरा, आरुचि, अतिसार, सुतिका रोग, अपान, हृदय रोग, शूल, वात रोग, कंठ गत रोग इत्यादि विकारों को नष्ट करता है। इसमें जरा भी संशय नहीं है। आप काश संहार भैरव रस, इसका माने सुनिए। शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, ताम्र भस्म, अवरक भस्म, शंख भस्म, सुहागा, लो भस्म, मिर्च, कूट, 40 पत्र, जायफल और लौंग, प्रत्येक के 1-1 कर्स लेकर चूर्ण को लेकर के सबको एकत्र बारीक पीस लेवें। फिर खरल में डाल करके मंडुका, परनी, भांगरा, निर्गुंडी, मकोई, गुम्मा, सालपर्णी, ग्रीष्म सुंदर, शाक विषय, भारंगी, हर्रा, अड़ूसा, इन प्रत्येक के पत्तों के 1-1 कर्ष प्रमाण रस में भावना देकर के 5-5 रत्ती की गोलियां बना लेवें। यह रस वातज, पीतज, धुंधज और बहुत पुरानी खांसी को इस प्रकार नष्ट करता है जैसे सूर्य का प्रकाश अंधकार को दूर करता है। इस काल संहारक भैरव रस को संसार की रक्षा के लिए श्री गहनानंद नाथ जी ने बड़े यत्न से निर्माण किया है। इसको सेवन करने से अड़ूसा, सोंठ और कटेरी का क्वाथपान करना चाहिए। यह विविध प्रकार की खांसी, अति उत्तम, अत्युम श्वास जिसको दम फूलता है, आरुचि दूर करता है एवं बल, वर्ण, कांति की वृद्धि करने वाला, पुष्टिदायक, जठराग्नि को दीपन करने वाला है। श्री सद्गुरुवे नमः। जिन सज्जन को यह जो आप दूध मांग रहे हैं, हम तो आपको गाय ही दे रहे हैं कि भाई गाय ले लो, दान में पैसा खर्च करेंगे, दान में गाय ही ले लो भाई, दूध तक खाते रहो। अरे तू दवाई क्या मांग रहा है? हम तो पूर्ण ज्ञाने दे रहे हैं। दवाई तो हर जगह है। बनाने की विधि जिस सज्जन को पूछना जांचना हो और ज्ञान की कोई आवश्यकता हो तो आप मोबाइल से संपर्क साधें या चिकित्सालय पर हमारे आवें, चिकित्सा करेंगे। मेरा संपर्क नंबर 93 34 70 46 25। जिन महान भावों को और कोई भी अहंकार ओंकार हो तो ज्ञान परीक्षण कर करके ज्ञान प्राप्त करें। अहंकार का मर्दन हो जाएगा। अहंकार से ज्ञान नहीं होता है, अहंकार से सद्गुण नाश होता है, दुर्गुण का समावेश होता है। आजकल के आधुनिक ये छारो दलालों कलालों से लोभी लंपट लालची से सावधान रहें। उसके फेरे में तो शरीर का जो है सत्यानाश कर दिए। जैसे सदगुरु महाराज बताते हैं
कि सप्त धातु को सप्त ऋषि पर विजय प्राप्त करके अर्थात इंद्रियातीत सप्त ऋषि कौन कौन है? 5 ज्ञान इंद्रियां और 2 मन और अहंकार। यह 5 जो सातों पर जो है नियंत्रण पा करके क्या करें, तब जो है ये जीवात्मा को सतत ध्यान में ला करके तीनों पर्दों के पार सार शब्द में जाकर निशब्द में ब्रह्म की प्राप्ति करें। कहीं भटकने का जरूरत नहीं। उसी प्रकार वैद्य कहते हैं आपको कि सप्त धातु को रस रक्त मांस में अस्थि मज्जा और शुक्र, ये 7 धातु को शुद्ध करने से भी रोग अपने आप समान शांत हो जाएगा। लेकिन आप आशा लगाए बैठे, बड़ी बड़ी कंपनी आएंगे विदेश का, हमको इलाज करेंगे। बड़ी बड़ी कंपनी ने ही शरीर की संरचना की है। जो लोभी लंपट लालची की तरह सोच रहे हैं आप चित्त और बुद्धि से काम नहीं ले रहे हैं, अहंकार और मन की प्रमुखता दे रहे हैं। जैसे अखंडी पाखंडी लोग अत्र तत्र भटक रहे हैं, उसी प्रकार जो है आलसी और लालची बिना दवाएं खाए हुए कड़वा कसीला दवाएं खाए निरोगता प्राप्त करने की कुचेष्टा करता है। इसीलिए उसकी दुर्गति पुरा देता है आजकल करके लोभी लंपट लालचियों ने। आडंबर और पाखंड देखा के किड़िंग देने से इलाज नहीं होता। किसी को अगर प्यास लग जाए, बहुत उसको सोना दे दा, चांदी दे दा, पूरा संसार का समूचा संपत्ति दे, क्या प्यास बुझ जाएगा? कदापि नहीं। उसको पानी ही चाहिए। उसी प्रकार यह तत्व का जो धातु गंदा हो गया उसको शुद्ध करें तभी निरोगता प्राप्त होगा। पाखंडियों से सावधान रहें। मैं आपको ये शास्त्र इसलिए दिखा रहे हैं, कहा कि आपको प्रमाण चाहिए। प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, यह शास्त्र न आप लिखे न हम लिखे न आजकल के विद्वान ने लिखे हैं। आजकल के विद्वान की योग्यता अगर है कहिए तो इसको एक शब्द भी काटने का है उनके पास योग्यता। अंग्रेजी थीसिस देने से विद्वान नहीं हो जाता है। विद्वान होने के लिए आत्मचिंतन आत्मज्ञान की आवश्यकता होती है। श्री सद्गुरु महाराज की जय। जिनको चिकित्सा सेवा की आवश्यकता हो संपर्क साधें। सद्गुरु नमः। नमस्कार। जय हिंद।